अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं ज़ुबैर बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हमारे पास एक बाइक आई, उसमें बहुत ही ज़्यादा मसला ख़राब हो गया। जैसा कि आपने थंबनेल में भी देखा कि एक छोटी सी गलती की वजह से इसका बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। सबसे पहले मैं आपको इंजन की आवाज़ चेक कराता हूँ और उसके बाद इसका नुकसान क्या हुआ वो भी आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आप आवाज़ चेक करें। तो दोस्तों आपने आवाज़ देखी कितनी ज़्यादा ख़तरनाक है। आवाज़ तो ख़तरनाक थी लेकिन आवाज़ ने अपना काम भी कर दिया और बाइक का बहुत नुकसान भी हो गया। तो दोस्तों मैं वीडियो ही आपके लिए इसलिए बनाता हूँ कि दोस्तों आपका नुकसान ना हो, आपके फ़ायदे के लिए वीडियो थी। वीडियो आपने ज़रूर दोस्तों पूरी देखनी ताकि आपका फ़ायदा हो, और वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करनी ताकि उनके साथ भी अगर ये मसला हो रहा है तो वो भी इस नुकसान से बच सके। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं इस बाइक का जो है, एक तो इंजन से ऑयल लीक हो रहा है देखें, और दूसरा अगर आप गौर करें तो ये सारा सिलेंडर जो है टाइमिंग चैन इसकी ख़त्म हुई है। जो आवाज़ आ रही थी उसकी वजह से ये सिलेंडर जो है, ये टाइमिंग चैन ने इसको सारा घिस दिया, यानी कि टाइमिंग चैन साथ टकराती रही। उसकी वजह से दोस्तों इस पर भी सुराख आ गए। तो दोस्तों इस पर भी हमें कोई ना कोई जुगाड़ लगाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से भी ऑयल लीक हो रहा है। अब सबसे पहले 8 mm का बोल्ट खोल के हम जो है इसका मैग्नेट कवर खोलेंगे। ये देखें, तो अगर आप नज़दीक कैमरा में लाए तो ये देखें कितनी ज़्यादा टाइमिंग चैन ख़राब है। फाइनली दोस्तों हमने बाइक को खोला है और इसका जो मसला ये था कि दोस्तों इस बाइक की जो ये पट्टी होती है टेंशनर रॉड वाली, ये घिस चुकी। ये देखें यहाँ पर, ये मैं इसमें न्यू लगाऊंगा। ये देखें इसके ऊपर इस तरह का इसके रोलर गोड ने चलना होता है टाइमिंग चैन को लेकर। तो इसकी टाइमिंग चैन जो है ठीक है, ये जो है ये पट्टी जो है ये ख़राब हुई है। अब दोस्तों हुआ क्या है कि मैकेनिक ने जो है इसका बोल्ट जो है ये वाला ढीला रखा, उसकी वजह से दोस्तों ये पट्टी जो है टेढ़ी चलती रही है और ये ख़राब हो गया। तो मकसद ये है कि दोस्तों अब इस बाइक का काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है सिर्फ मैकेनिक की गलती से। खुदारा जो मैकेनिक मेरी वीडियो देख रहे हैं, जो उस्तादों से भागे हुए हैं, वो इस तरह के काम मत किया करें। मैं सबको बुरा नहीं बोल रहा, कुछ मैकेनिक ऐसे हैं जो दूसरों का भी नाम बदनाम करते। तो ये मैकेनिक की गलती की वजह से इतना बड़ा बेचारे का नुकसान हो गया। अब जो दोस्तों मैं कोशिश करूंगा इनका नुकसान जो है वो मैंने बचाने की कोशिश की, जैसे कि टाइमिंग चैन इनकी ठीक थी वो बचा ली। अब ये वाली पट्टी हम सिर्फ लगाएंगे और ये जो सिलेंडर हमारा यहाँ से डैमेज हुआ, ये देखें ये टाइमिंग चैन ढीली चल चल के ये ऑयल भी लीक कर रहा है। यहाँ पर हम मैजिक लगाएंगे ताकि इनका ख़र्चा भी बच जाए और जब कभी ये खुला फिर सिलेंडर इसका न्यू डलवाएँगे। तो अब जो है हम इसको फिट करते हैं और आपको इंजन के जो है साउंड भी चेक कराते हैं और इसके एक्सपेंस भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। बिल्कुल कम एक्सपेंस पे मैं इनका काम कर रहा हूं। फाइनली दोस्तों हमने बाइक को कर लिया कंप्लीट। ये देखिए हमने जो है इस पर मैजिक लगा दिए जहां से ये क्रैक था, ये देख सकते हैं। अब ये है कि ये बिल्कुल ऑयल भी नहीं लीक होगा और बाइक भी सही चलेगी। अब दिखाते हैं आपको इसका इंजन का साउंड। मैं स्टार्ट करके आपने सुनना है इंजन का साउंड। मैं बाइक को करता हूँ स्टार्ट। ये देखे दोस्तों वही बाइक है जो पहले कितना ज़्यादा आवाज़ दे रही है। तो दोस्तों आपने देखा मैंने जितना कोशिश हो सकी बाइक का ख़र्चा भी बचाया, टाइमिंग चैन हमने वही बचा ली थी। उम्मीद है दोस्तों ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी, आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगी। क्योंकि दोस्तों ये जो आवाज़ थी देखने में तो सिंपल आवाज़ है लेकिन उसकी वजह से कितना ज़्यादा काम ख़राब हुआ है पीछे आप देख चुके। लिहाजा आप जो है अगर आपकी बाइक के इंजन में से कोई भी आवाज़ आए तो आप मेरा व्हाट्सअप नंबर है डिस्क्रिप्शन में, आप मुझसे भी रब्ता कर सकते हैं या अपने करीब किसी अच्छे मैकेनिक से जो है आपने ज़रूर चेक कराना ताकि आगे नुकसान से आप बच सकें। क्योंकि इसमें भी आपने देखा मैकेनिक की गलती की वजह से इतना ज़्यादा काम हुआ है। तो दोस्तों इस पे एक्सपेंस की बात करें तो सिर्फ जो है दोस्तों 300 रुपये इस पे लगे और ये बाइक हमने बिल्कुल रेडी कर दी है। तो उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें
मिलते हैं किसी नई वीडियो में, अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।